નાઇન્ટી નાઇન પોઇન્ટ નાઇ નાઈન નાઇન મેળવીને શૈક્ષણિક ક્ષેત્રે પોતાનું નામ રોશન કર્યું છે જે ઓલ ઇન્ડિયા રેન્ક ચારસો ને સત્તર પ્રાપ્ત કર્યો છે એજ રીતે વલસાડ જિલ્લામાં પ્રથમ ક્રમાંક મેળવ્યો છે વાપીના વિદ્યાર્થીએ પણ નાઇન્ટી થી વધુ મેળવ્યા છે મિહિર પ્રકાશ કાપસે નાઇન્ટી નાઇન પોઇન્ટ નાઇન સિક્સ પરસેન્ટ આઇ મેળવી અને ટોપર્સ રહ્યો છે आकाश इस बार दर बहुत बढ़िया रिजल्ट आया है और उसके लिए हम लोग बहुत पूछे और खास करके हमारा वापिस डिस्ट्रिक्ट वापिस से से जिससे लड़की जिया दिया दू ने आया था फोर हंड्रेड रैंक में और इसमें गर्ल्स टॉपर भी है फिर यहाँ का सिटी टॉपर भी है तो उसके लिए हम बहुत खुश है और इसके अलावा ऑल इंडिया रैंक हमारा आकाश से जरा सेवन एंडर अंडर भी है और चार स्टेट टॉपर भी और एक गर्ल्स टॉपर भी हमारा आकाश से आया है हम बहुत खुशी है हम क्योंकि हम बहुत सारे बच्चे को पढ़ा रहे हैं और बहुत सारे बच्चे आज तक इंजीनियर बन रहे हैं और आकाश में हम लोग आकाश इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए भी पढ़ा रहे थे फ्रॉम एथ नाइन्थ टेंथ तभी बच्चे उसके लिए रेडी हो सकते हैं आजकल जो एग्ज़ाम चल रहे हैं उसमें जेई में पंद्रह लाख बच्चे बैठा था इस बार दोनों एग्जाम में मिला के और उसी में से इतना अच्छा रैंक लेके आना एक बड़ी बात है उसके लिए हम बहुत खुश थे और आने वाले दिन में हम और ज़्यादा बच्चों को तो इंजीनियर बना के देखेंगे अच्छे अच्छा आई आई टी इसमें एन आई टी इसमें बच्चे जाके इंजीनियर बन के देश की भलाई करना चाह रहे हैं जेई में दो साल का सिलेबस होते है। स्कूल में एक साल का पढ़ा देते हैं फिर उसके बाद दूसरे साल पढ़ा देते बट जेई में हमको दोनों साल होने के बाद भी पूरा कंप्लीट सिलेबस का अच्छे से उसका रिविजन होना चाहिए पहला चीज़ दूसरा चीज है हम लोग स्कूल में ये एग्जाम ऑनलाइन मोड में होगा वो स्कूल ज्यादा प्रोवाइड नहीं कर सकते एम सी पी पैटर्न में क्योंकि बच्चे स्कूल का ज्यादा फोकस होते बोर्ड के ऊपर बोर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है और एट द सेम टाइम जेई के लिए तैयारी करने के लिए उनका बच्चे को वो सी मोड में एग्जाम कंडक्ट करना और स्वागत करवाना बहुत ज़रूरी है तो हम आकाश में उसको करवा देते हैं इसके अलावा इसको पढ़ाने में लेवल थोड़ा ज़्यादा होते स्कूल का एनसर लेवल से थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस करना पड़ेगा वो हमारे फैकल्टीज वेल क्वालिफाइड होते हैं इसके लिए वो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए वो लोग सारे तैयारी करवा देते बच्चों को उनका डाउट्स क्लियर करवा देते इसके कारण बच्चे का स्कूल के साथ साथ के लिए मेहनत करने के लिए आपको हम लोग मदद करवा देते हैं ये सेंटर से टोटल 48 बच्चे क्वालिफाई हो गए फॉर जे एडवांस के लिए बाकी सारे बच्चे इंजीनियरिंग कर सकते नॉर्मल इंजीनियरिंग में। बट 48 बच्चे जे एडवांस लिख सकते ताकि वो बच्चे आई और एन में ज्वाइन कर, कर सकते ये इसी साल की बात कर रहा हैं इस बार की बात कर बच्चा, तीन में दो एक बच्चा